हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल आइडिया प्रहलाद। आज आपको हम दिखाने वाले हैं सीलिंग फैन जो जला हुआ है। तो इसमें जलने के बाद आपको कुछ यूनिक दिखाने जा रहे हैं कि इसमें देखिए जो टेस्टर जो है इसमें ग्लो करेगा। आप देख सकते हैं अभी तो ग्लो नहीं कर रहा है। जैसे हम एक तार को अपना उंगली से टच करेंगे और दूसरा को टेस्टर से, तो देख सकते हैं टेस्टर ग्लो कर रहे हैं। देख रहे हैं, इसका मतलब है मेरा कैपेसिटर चार्ज है। ये थोड़ा अजूबा हो गया है, देख सकते हैं।